भाई नीचे ना हो लिया जिसने नहीं करना वो कोई बात इंडियन रेलवे का रोड है भाई। ये एचएन की सवारी गाड़ी जो कुरुक्षेत्र से और निजामुद्दीन तक जाती है, उसकी अभी लाइव वीडियो है। आप देखते हैं कितना रश है, क्या सोशल डिस्टेंसिंग हो रखी है। केवल मेट्रो में सोशल डिस्टेंसिंग के अलावा कहीं नहीं होती अपने देश में। और रेलवे नई गाड़ी चलाने की कोशिश भी नहीं कर रहा है।